हे गाइस, ओम नमः शिवाय। और मैं आ गया हूँ छत्तीसगढ़ के एक ऐसे हिडन वाटरफॉल में जो मैं आपको बताने वाला था। और ये रहा वो वाटरफॉल। ये लेकिन ये वो वाटरफॉल नहीं है, यहाँ से वो नदी का पानी बह रहा है और हम खड़े हैं वाटरफॉल के ऊपर। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है स्वप्निल और मैं रायपुर छत्तीसगढ़ से हूँ। तो चलो शुरू से बताता हूँ कि कैसे पहुँचेंगे यहाँ। और यहाँ आने के लिए हम सुबह 6:30 बजे असेंबल हो गए थे पचपेड़ी नाका में, लेकिन हर बार की तरह हमारे राइडर्स पहुंचे 7:30 बजे। फिर हम निकल गए रायपुर से गरियाबंद की तरफ, जो कि सिर्फ 90 किलोमीटर दूर है। और यहाँ पहुँच के हमने किया अपना ब्रेकफास्ट। तो गाइस, अभी हम लोग पहुँच गए हैं हमारी छत्तीसगढ़ की शान गरियाबंद। तो ये रहे हमारे राइडर्स जो नाश्ता कर रेडी हो गए हैं। और हमें जाना था 30 किलोमीटर दूर धवलपुर। गाइस, हम पहुंच गए हैं धवलपुर और ट्रैकिंग के लिए हमने ले ली है 2 पानी बोतल और 1 सोन केक। अगर हमारा शुगर लेवल कम हो जाएगा इसको मैं तो लक्ष्मण हमें गाइड करने वाला है, क्योंकि यहाँ गूगल मैप की भी जो है वाट लग जा रही है। गूगल मैप भी रास्ता नहीं बता रहा है। तो हम जब से देख रहे हैं तो वहाँ से रास्ता ही नहीं दिख रहा था। तो लक्ष्मण ने बताया कि भैया है यहाँ से रास्ता, बाइकें जा सकती है आराम से। उदंती सीता नदी टाइगर रिजर्व की चेक पोस्ट में एंट्री कर हम अपनी बाइक को 3 बार स्लिपरी रोड में गिरा के हम पहुंच गए एक ऐसी नदी में जिसमें हमें अपने आधे घुटने डुबाकर पार करना था। डर के मारे किसी ने भी किसी का हाथ नहीं छोड़ा। फिर छोटी सी घनी जंगल की ट्रैकिंग करके हम पहुंच गए यह जगह। तो गाइस, इतना एडवेंचर करने के बाद फाइनली हम वाटरफॉल के पास पहुंचने वाले हैं। चलो सुनाता हूँ, देखो इतनी प्यारी आवाज आ रही है। अब दिखाऊंगा आपको कि कितना सुंदर है वाटरफॉल। चलिए आ जाओ। तो गाइस, अब देखना आप लोग वाटरफॉल का व्यू खत्म हो दिखा। रुको, अभी यह ट्रिप कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी इसके नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको लेकर जाऊंगा एक और वाटरफॉल। तो जल्दी से फॉलो कर दो मुझे अगर आप देखना चाहते हैं हमारे छत्तीसगढ़ की खूबसूरती। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।